अगर फीटल हार्ट रेट कम आ रहा हो तो बेबी बॉय होता है, और अगर फीटल हार्ट रेट ज़्यादा आ रहा हो तो बेबी गर्ल होती है। ये वो बात है जो आजकल आपको बहुत सुनने को मिलती है। तो आइए आज हम जानते हैं कि साइंटिफिकली इसकी क्या अहमियत है। जैसे कि मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि पूरी प्रेगनेंसी में नॉर्मल फीटल हार्ट रेट 110 से 160 बीट्स पर मिनट तक होता है। यानी बेबी का दिल 1 मिनट में 110 से 160 मरतबा धड़कता है। 6 to 7 वीक्स प्रेगनेंसी में ये हार्ट रेट 90 से 110 बीट्स पर मिनट यानी थोड़ा कम, और 8 to 9 वीक्स प्रेगनेंसी में थोड़ा बढ़कर 174 बीट्स पर मिनट तक हो जाता है। इसके बाद डिलीवरी तक ये हार्ट रेट 110 से 160 बीट्स पर मिनट के दरमियान ही नॉर्मल माना जाता है। ये फीटल हार्ट रेट चेक करने के मुख्तलिफ़ तरीके होते हैं। प्रेगनेंसी के फर्स्ट ट्राइमेस्टर में सिर्फ़ और सिर्फ फीटल हार्ट रेट देखने और सुनने का एक ही तरीका है, और वो है अल्ट्रासाउंड। सेकेंड और थर्ड ट्राइमेस्टर में फीटल हार्ट चेक करने के लिए अल्ट्रासाउंड के अलावा फीटोस्कोप, फीटल डॉपलर और सीटीजी मशीन भी इस्तेमाल की जाती है। फीटोस्कोप कुछ इस तरह का हॉर्न नुमा डिवाइस होता है। इसे पेशेंट की बेली के ऊपर रखकर सिर्फ डॉक्टर या नर्स ही फीटल हार्ट सुन सकते हैं। पेशेंट यह आवाज़ नहीं सुन सकते। फीटल डॉपलर ये एक इलेक्ट्रॉनिक फीटल हार्ट रेट मॉनिटरिंग डिवाइस है। ये भी मरीज़ की बेली के ऊपर से फीटल हार्ट मेजर करता है, लेकिन इसकी आवाज़ डॉक्टर और नर्स के साथ साथ पेशेंट भी सुन सकती हैं, जिसे सुनकर वो बहुत मुतमईन हो जाती हैं। इस डिवाइस में एक छोटा सा प्रोब लगा होता है, जिसे जेल लगाकर मरीज़ के एब्डोमेन पर रखा जाता है, और फीटल हार्ट रेट डिवाइस पर लगी हुई एक छोटी सी स्क्रीन पर लिखी हुई नज़र आती है। प्रेगनेंसी के थर्ड ट्राइमेस्टर और लेबर के दौरान फीटल हार्ट रेट मॉनिटर करने के लिए सीटीजी यानी कार्डियोटोकोग्राफी का इस्तेमाल किया जाता है। इस डिवाइस के 2 इलेक्ट्रॉनिक सेंसर होते हैं जो कि मरीज़ की बेली के ऊपर प्लेस कर दिए जाते हैं। ये सेंसर बच्चेदानी की कॉन्ट्रैक्शन, बच्चे की मूवमेंट और बच्चे के हार्ट रेट को एक साथ मेजर कर सकता है, और एक पेपर पर इसका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन भी आ जाता है। यूट्रस की कॉन्ट्रैक्शन और बच्चे की हरकत के साथ साथ फीटल हार्ट रेट चेंज होती रहती हैं, और यही मॉनिटर करना इस डिवाइस का मकसद है। तो आज हमने जाना कि फ़ीटल हार्ट रेट पूरी प्रेगनेंसी में और इवन लेबर के दौरान भी मॉनिटर करना कितना इम्पॉर्टेंट होता है। फ़ीटल हार्ट रेट का 110 बीट्स पर मिनट से कम होना फ़ीटल ब्रेडिकार्डिया कहलाता है, ना कि बेबी बॉय। और फीटल हार्ट रेट का 160 बीट्स पर मिनट से ज़्यादा होना फीटल टैकीकार्डिया कहलाता है, ना कि बेबी गर्ल। इन दोनों कंडीशन में आपकी गायनेकोलॉजिस्ट आपको बर वक्त ट्रीटमेंट प्रोवाइड करती है। लिहाजा फीटल हार्ट रेट को बेबी के जेंडर से जोड़ना छोड़ें और इसकी असल हकीकत और अहमियत को समझें, और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। कीप वॉचिंग अल्ट्रासाउंड डॉक्टर समरा के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।